किशन पटेल, श्री जय किशन पटेल। माननीय अध्यक्ष महोदय, मुझे आपने बोलने का मौका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। माननीय अध्यक्ष महोदय, अनुसूचित क्षेत्र के निवासियों के संदर्भ में मैं आपके समक्ष मेरी बात रखना चाहूंगा। अनुसूचित क्षेत्र के अंदर आज संविधान के अंदर विशेष प्रावधान रखे गए हैं, लेकिन आज भी वहां के निवासी उस प्रावधानों के अनुसार वहां पर सरकारें काम नहीं कर रही है। अनुसूचित क्षेत्र इलाके के अंदर 5वीं अनुसूचित धरातल पर लागू होनी चाहिए, लेकिन वहां पर 5वीं अनुसूचित धरातल पर लागू नहीं है। माननीय अध्यक्ष महोदय, वहां अनुसूचित इलाके के अंदर जिस तरीके से 2013 और 2016 की जो अधिसूचना जारी हुई, वहां के युवा बेरोजगार के लिए एक काला कानून साबित हुई है। मैं माननीय अध्यक्ष महोदय से चाहूंगा कि वो सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट के निर्णय के अनुसार वो अधिसूचना रद्द मानी गई थी, लेकिन आज भी सरकार उस क्षेत्र के निवासियों की मूल भावना के अनुरूप आरक्षण लागू नहीं है। वहां पर युवा लंबे समय से आरक्षण की मांग कर रहा है। मैं अध्यक्ष महोदय के माध्यम से चाहूंगा सरकार से कि युवा बेरोजगारों की मांग को ध्यान में रखते हुए 244 की मूल भावना के अनुरूप आरक्षण लागू किया जाए। माननीय अध्यक्ष महोदय, वहां पर एसटी/एससी के छात्रों की आज तक छात्रवृत्ति नहीं मिली। सरकार छात्रवृत्ति कब देगी है मैं पूछना चाहूंगा। वहां पर मेधावी छात्राओं को 2021-22 की स्कूटी आज तक नहीं मिली है। वो सरकार वहां पर जो सरकार की स्कूटियां हैं वो धूल खा रही है। माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से चाहूंगा कि 2013 और 2016 की जो आरक्षण की विसंगतियां उसको दूर कर वहां पर फिर से नई अधिसूचना जारी कर आरक्षण लागू किया जाए। माननीय अध्यक्ष महोदय, 1966 के अंदर माहीकटाना विस्थापित लोग हैं, उनको आज तक जमीन नहीं मिली और दर दर जमीन की पट्टे लेकर घूम रहे। मैं इस अवसर पर कहना चाहूंगा कि सरकार सरोवर बांध की तर्ज पर 20 गुना मुआवजा दिया जाए, राशि दिया जाए उनको, और वहां पर इस क्षेत्र के निवासियों को राहत प्रदान की जाए। आज तक आदिवासियों को विस्थापन करने का काम सरकारें करती रही। केला मेला के अंदर खनन खदानों के नाम से नीलामी की ओर सरकार कार्य कर रही है। ठीक उसी तरह एनपीसीएल के विस्थापन का भी सामना करना पड़ा वहां के क्षेत्र के निवासियों को, और अभी सरकार ने 50 लाख 1000 करोड़ के प्रोजेक्ट से कुसुम्बरिया बावसी कुशलगढ़ के निवासियों को भी अभी विस्थापन की ओर धकेलने का काम कर रही है। मैं सरकार से चाहूंगा कि उस क्षेत्र के निवासियों को राहत प्रदान की जाए, और सरकार का हिस्सा हम भी हैं। इस अवसर पर मैं चाहूंगा कि सरकार आदिवासी इलाके के लिए विशेष प्रावधान कर आदिवासी इलाके को राहत प्रदान करने का काम करे। आपने मुझे बोलने का मौका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार, जय भील प्रदेश, जय आदिवासी। श्री घनश्याम।